बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों वीवो Y20 का चार्जिंग का सोल्यूशन है। सोल्यूशन हमारा इसका एड्रेस होता हुआ इस पॉइंट पे जा रहा है। इस पॉइंट से होता हुआ ट्रैक हमारा मेन पीसीबी की दूसरी साइड पर ये 3 पॉइंट्स हैं। इनमें से होता हुआ ट्रैक ऊपर वाली साइड पे एक रजिस्टर है, इसके साथ दूसरा रजिस्टर। यहाँ से होता हुआ ट्रैक ऊपर 2 कैपेसिटर, इनमें से होता हुआ ट्रैक इस आईसी में जा रहा है। ये हमारी चार्जिंग की आईसी है। हमारे वीपर्स के 5 वोल्ट इस आईसी में इन होते हैं, वीपर के बनकर इस कैपेसिटर पर आउट होते हैं। इस कैपेसिटर के आगे एक पॉइंट है, आगे एक कैपेसिटर है। यहाँ से होता हुआ ट्रैक आगे वाली साइड पर एक रजिस्टर है, आगे एक कैपेसिटर है, पॉइंट है, डायोड है। इनमें से होता हुआ ट्रैक हमारा मेन पीसीबी की दूसरी साइड पर बैटरी नेटवर्क के बिल्कुल पास ये एक पॉइंट है। इस पॉइंट से सीधा हमारे बैटरी नेटवर्क पे जा रहा है।